तो गाइस वहाँ से आते ही हमने घर जाने का प्लान बनाया और स्टेशन वैसे हमसे 2 किलोमीटर ही दूर है, तो हम सोच रहे कि पैदल चल के ही पहुँच जाते हैं। और जब आधे घंटे के बाद चलते चलते पैदल हम स्टेशन पहुँचे तो हमें पता चला कि हमारी ट्रेन मिस हो चुकी है। उसके बाद किसी से पूछा तो पता चला कि आधे घंटे बाद एक और ट्रेन आने वाली है, तो हमने उसका वेट किया। मतलब कुल मिलाकर पूरा 1 घंटा वेट करने के बाद हमें ट्रेन मिलेगी आगे। और ये सब ज़्यादा थक गए थे, ज़मीन पे विश्राम कर रहे हैं।